हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राइडर नीलेश। तो दोस्तों मैं आज आप लोगों के लिए फिर से एक नया वीडियो लेकर आया हूं। तो आज के वीडियो पे दोस्तों मैं बताने जा रहा हूं आप लोगों को KTM RC 200 का फुल एक्सीलेटर देंगे, उसका RPM साउंड भी सुनाऊंगा और नॉर्मली साउंड भी सुनाऊंगा। दोस्तों आप लोग जैसे कमेंट करते ही हैं कि BS4 का साउंड बहुत ही प्यारा है, तो मैं इंस्टाग्राम पे भी देखा था, कमेंट पे आया था कि फुल एक्सीलेटर RPM वाला वीडियो अपलोड करो, RC 200 BS4 का साउंड सुनाओ। दोस्तों इस टाइप करके बहुत लोग कमेंट करते हैं, इसलिए अपन आज वीडियो बनाने आ गए हैं। तो अब हम लोग वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं बता देता हूं आप लोगों को कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अब हम लोग फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये है अपना बाइक KTM RC 200 BS4 मॉडल। आप लोग देखते ही हैं डेली की तरह, और मैं आज इसका फुल एक्सीलेटर दे के RPM साउंड सुना दूंगा आप लोगों को। तो अब हम लोग बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं पहले। तो दोस्तों बाइक न्यूट्रल पे है। अब हम बाइक को स्टार्ट करके आप लोगों को नॉर्मली साउंड सुना देते हैं। दोस्तों आप लोग साउंड सुन ही लिए नॉर्मल। अभी हम फुल एक्सीलेटर देके इसका जो लिमिटर साउंड है बोले तो फुल RPM पे कैसा आवाज़ करता है KTM RC 200। तो आप लोग देखिए कैसा आवाज़ करता है, सुन लीजिए। देखिएगा दोस्तों RPM मीटर आप लोगों को दिखाई दे रहा हूँ। दोस्तों आप लोग देख लिए कि ये RPM मीटर पे दिखा ही रहा है, बोले तो 10 तक एक्सीलेटर जाता है और साउंड किस तरह से आता है आप लोग देख लिए। और अभी फिर तो दोस्तों फाइनली ये था आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों मैं आप लोगों से ये भी बोलना चाहता हूँ, अगर आप RC से रिलेटेड कोई सा भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों के लिए वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। दोस्तों तो आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बाय, थैंक्स टू वॉच।